एसी को अभी जैसे इंस्टॉलेशन किया है, इंस्टॉलेशन के बाद ऑन किया है तो उसको कुछ साउंड निकल के आ रहा है। उससे देखिए अभी ऑन कर रहे हैं, इमरजेंसी स्विच से ऑन किया है। देखिए कैसे साउंड करेगा, ये देखिए इसका प्रॉब्लम आप लोगों को दिखाता हूँ। चलिए ब्लोअर से कैसे साउंड निकल रहा है, देखिए देखिए इतना ख़राब साउंड निकल के आ रहा है। देखिए अभी जस्ट इंस्टॉलेशन किया है, ये देखिए नया एसी, उसका बाद साउंड आ रहा है। देखिए एकदम नया एसी है। इसका प्रॉब्लम ये है कि ये देखिए ये चैम्बर का जो गार्ड दिया हुआ है, ये देखिए इधर से इधर पूरी अच्छी तरीके से नहीं लगाया, सेटिंग नहीं किया। ये देखिए इधर में गैप है, इसलिए साउंड निकल के आ रहा है। देखिए इसको इस तरह खींचेंगे तो साउंड कम हो जाएगा। देखिए ये देखिए अभी कैसे साउंड, देखिए हाथ से अपने हाथों से पकड़ के रखा है इसको, तो देखिए कैसे साउंड नहीं कर रहा है। देखिए अभी देखिए कैसे साउंड करेगा। ये देखिए अभी देखिए एकदम स्मूथली साउंड कर रहा है। इसका प्रॉब्लम ये है कि चैम्बर का साइड में जो गार्ड देता है ना, इसमें प्रॉब्लम ये देखिए अच्छी तरीके से सेटिंग नहीं किया है। इसको अभी सेटिंग करेंगे तो इसका साउंड का प्रॉब्लम जो है ये सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। पेज में नया तो पेज को भी फॉलो करके रखिए ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो इसको खोल खाल के अभी इस कवर को खोल के सेटिंग करेंगे, उसका बाद साउंड का इशू हट जाएगा। ये देखिए हाथ से पकड़ के रखा है, स्क्रू भी नहीं लगाया। देखिए तो इसका प्रॉब्लम यह था कि ये गार्ड जो अच्छी तरीके से नहीं सेटिंग हुआ है, इसलिए साउंड कर रहा है। तो अभी इसको सेटिंग करेंगे तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, और पेज में नया है तो पेज को भी फॉलो करके रखिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।